हज़रत इब्राहीम बिन अदहम की रूहानी कहानी। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम दरिया के किनारे बैठे थे, गहरे ख़यालात में महव। वो शाही ज़िंदगी तर्क करने का फ़ैसला कर चुके थे। उनका दिल अब दुनियावी ऐश व आराम के बजाय रूहानी सुकून की तलाश में था। बहता हुआ दरिया उनके ख़यालात की गहराई का अक्कास था। शाही दरबार के एक निहायत वफ़ादार वज़ीर ने जब अपने साबिक़ बादशाह को बोसीदा लिबास में एक आम दरवेश की तरह दरिया के किनारे बैठे देखा तो हैरत में पड़ गया। इसकी आंखों में बेयकीनी नुमाया थी। क्या ये वही बादशाह था जो कभी सोने और चांदी की चमक दमक में जिंदगी बिसर करता था? हज़रत इब्राहीम बिन अदहम ने जानबूझकर अपनी सुई दरिया में फेंक दी और बुलंद आवाज़ में पुकारा, ए अल्लाह, मेरी सुई मिज वसलूद। उनके अल्फाज में गहरा ईमान और मुकम्मल सपुर्दगी झलक रही थी। चंद ही लम्हों में दरिया में हलचल मच गई। हज़ारों मछलियाँ पानी की सतह पर उभर आई और हर एक के मुंह में एक सुई थी। ये मंजर देखने वाला था। कुदरत ने उनके यकीन के आगे सर झुका दिया था। हज़ारों सुइयों के दरमियान एक खास मछली थी जो उनकी असल सुई लेकर आई। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम ने मुस्कुराते हुए इसे अपने हाथ में ले लिया। ये उनके ईमान और तवक्कल का सबूत था। वज़ीर गहरे ख़यालात में डूब गया। इसने महसूस किया कि दुनियावी बादशाहत लम्हाती है, जबकि हकीकी बादशाहत तो अल्लाह की है। जो कुर्बानी हज़रत इब्राहीम बिन अदहम ने दी थी, वो दरहकीकत एक अजीम तर सल्तनत हासिल करने का सफ़र था। वज़ीर ने हज़रत इब्राहीम बिन अदहम के सामने सर झुका दिया। अब इसे समझ आ चुकी थी कि हकीकी ताकत किसी तख्त और ताज में नहीं, बल्कि अल्लाह पर मजबूत यकीन में है। तस्वीर के एक जानिब हज़रत इब्राहीम बिन अदहम एक आलीशान तख्त पर बैठे थे और दूसरी जानिब वही शख्स एक दरवेश की सूरत में बोसीदा लिबास पहने हुए था। ये उनके रूहानी सफ़र की अलामत थी, एक बादशाह जिसने हकीकी सुकून के लिए दुनिया को खैर बात कह दिया था। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम के गिर्द एक नूरानी रोशनी थी जो ज़ाहिर करती थी कि असल कुव्वत दौलत में नहीं, बल्कि अल्लाह पर गैर मुतज़लज़ल यकीन में है। बहता हुआ दरिया महज पानी नहीं था, बल्कि अल्लाह की बेपाया रहमत का निशान था। वो हमेशा बहता रहता है, जैसे अल्लाह की महब्बत और हिकमत हमेशा जारी रहती है। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम की कुर्बानी और ईमान की ये कहानी भी इसी तरह नस्लों तक सुनाई जाती रहेगी।